यदि आपके घर में भी कोई रात को सोते समय बहुत ज्यादा खराटे मारता है जिसके कारण आपके और आपके परिवार की नींद खराब होती है, तो आज ही ये चीज ट्राई करें, क्योंकि इस मैजिकल ड्रिंक को पीने के बाद जिंदगी भर वो इंसान कभी खराटे नहीं मारेगा। इसे बनाना काफी आसान है। एक गिलास पानी में 5 छोटी इलायची डालें, 1 चुटकी जीरा और 1 चुटकी हल्दी की मिला दें। इसे अच्छे से उबालें और इस गुनगुने पानी को रात को सोने से पहले पिएं। ये मैजिकल ड्रिंक आपके गले को साफ करेगी, जिस कारण ऑक्सीजन बड़ी आसानी से आपके लंग्स तक जाएगी। जब ऑक्सीजन आसानी से लंग्स तक पहुंचेगी तो आपके गले में वाइब्रेशन नहीं होगी। जब वाइब्रेशन नहीं होगी तो खराटे नहीं आएंगे। इस वैज्ञानिक तरीकों को उन सभी के साथ शेयर करें जो रात को सोते समय खराटे लगाते हैं।